ये दम तो ये है कि सूरह फील 21 बार पढ़ के पानी पे दम करके सूरह पिएं। फील 21 मरतबा जी, पानी जी। पर दम करके। और छोटी छोटी नमक की कंकरियां लें चने की दाल के ठीक बराबर, है, ठीक है, उस पे आयतल कुर्सी 21 बार पढ़ के दम करें ठीक है। और उसको चूसें। अच्छा, जो नमक की वो हाँ, छोटे और जब मरतबे, उसका ठीक, जायका ठीक थोड़ा सा है। मुंह में आ जाए हाँ। तो उसको निकाल दें। अच्छा, सही है। तो फिर इसी तरीके से करें ये ठीक दिन है। में 2-3 मरतबा। ये कितनी होनी चाहिए? 7 कंकरियां। 7 कंकरियां, ठीक तो है। ये एक कंकरी रोज इस्तेमाल होगी वो। ठीक है। तो 7 दिन में इंशाल्लाह ये खांसी सही हो जाती है। अच्छा।